और बहनों सभी का इंतजार हुआ खत्म और पवन सिंह का गाना आ गया बबुनी तेरे रंग में। जी हाँ, इस गाने को लेकर पवन के फैंस के बीच भाई तबाही वाला माहौल है, तांडव क्रिएट कर रहे हैं। और आपको बता दें कि इस गाने के लिए अभी पवन सिंह के इस गाने के लिए जो रिकॉर्ड बन रहे हैं वो काबिले तारीफ है। जल्द ही गाना ट्रेंड में आ जाएगा, वो सभी को पता है क्योंकि ट्रीजर 3 दिनों से ट्रेंडिंग में चल रहा है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इस गाने के बारे में। तो आपको बता दें कि गाना अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो सलीम सुलेमान के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को यूट्यूब पे सर्च कीजिए और वहीं आपको पवन सिंह का ये गाना सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए गाने का रिव्यू कर लेते हैं। और हर बार की तरह इस बार भी पवन सिंह का ये सॉन्ग काबिले तारीफ है। आपको उनका पुराना होली सॉन्ग तो याद ही होगा जो कि हिंदी में पिछले साल रिलीज हुआ था। इस साल अब ये सॉन्ग रिलीज हुआ है। पवन की जो हीरोइन है त्रिष्ठा चौधरी उन्हें कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं और उनके लिए भी इस गाने में करने के लिए बहुत कुछ है। गाना बहुत बड़ा नहीं है, गाने की ड्यूरेशन 2.5 मिनट की है और ये गाना 2.5 मिनट तक आपको बांधे रखता है। पवन सिंह का लुक फुल वाइट है जो कि उन पे फब रहा है। तो चलिए अब गाने की जो है बात कर लेते हैं। गाना आपको कैची लगेगा, साथ ही साथ आज के समय और माहौल को याद रखकर इस गाने को लिखा गया है। विस्की रिस्की जैसे कई सॉन्ग, साथ ही साथ इस गाने को बिहारी टच पहुंचाने के लिए बबुनी कुल्हड़ जैसे कई शब्दों का यूज़ किया गया है गाने में। गाने में पवन सिंह काफ़ी डैसिंग लग रहे हैं तो वहीं जो उनकी अभिनेत्री हैं वो भी काफ़ी कूल लग रही हैं। लेकिन आपको बता दें कि पवन के पिछले होली सॉन्ग से थोड़ा फीका सॉन्ग है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि गाना बेहतर नहीं है, हम ये कह रहे हैं कि पिछली बार वाला जो सॉन्ग था इस सॉन्ग से उसकी पिक्चराइजेशन बहुत बेहतरीन थी। साथ ही साथ पवन के उसमें मूव्स भी बहुत अच्छे थे। यहाँ डांस पवन अपने हिसाब से ही कर रहे हैं जैसे कि वो भोजपुरी गानों में करते आ रहे हैं। इस होली सॉन्ग में आप होली के रंग कम और रेन डांस ज़्यादा देखेंगे, ऐसा लग रहा है एक ये स्विमिंग पूल डांस है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि गाने में कहीं कमी है, हम ये कह रहे हैं कि गाना इससे और ज़्यादा बेहतर हो सकता था। लेकिन खैर, पवन सिंह और पवन सिंह के फैंस के लिए जिन्होंने ये गाना अभी तक नहीं देखा है वो जाकर देखें। हमेशा की तरह पवन का ये सॉन्ग भी काफ़ी सूदिंग है, मस्ती भरने वाला है और होली में अमूमन ये गाना इस बार ज़रूर बजेगा। 5 में से 3 स्टार तो इस गाने को मिलते ही हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।